पखांजूर से बड़ी खबर, जहां बुलडोजर कार्रवाई का विरोध देखने को मिला है। सुबह से पखांजूर की सभी दुकानें बंद हैं। विरोध में बंगाली समाज का बंद का आह्वान है। सुबह से ही पखांजूर की सभी दुकानें बंद की गई हैं और विरोध में बंगाली समाज का बंद का आह्वान देखने को मिल रहा है पखांजूर में। पखांजूर से बड़ी खबर आपको बता दें, आज पखांजूर बंद है। बुलडोजर कार्रवाई का विरोध देखने को मिल रहा है। सुबह से ही पखांजूर की सभी दुकानें विरोध स्वरूप बंद रखी गई हैं। विरोध में बंगाली समाज ने बंद का आह्वान किया था।